मिस्टर सूरज आपके फरमाइश पर एक प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। सूरज जी, रिंगटोन आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो को कमेंट में अपना नाम ज़रूर लिखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और किसी को भी अपना नाम का रिंगटोन बनवाना है तो अपना नाम कमेंट में लिखिएगा। तो चलिए सूरज जी, आपके लिए रिंगटोन स्टार्ट करते हैं। सूरज जी प्लीज़ पिक अप द कॉल। मिस्टर सूरज, कोई आपको कॉल कर रहा है। आपके पास एक बार नहीं, आपके पास बार बार कॉल कर रहा है। प्लीज़ पिक अप द कॉल। मिस्टर सूरज जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, एक बार कॉल उठाकर बात कर लें।